वेलकम टू मून हाउस फूड। मैं आज एक सिंपल सा बिरयानी बनाने वाला हूँ। उसके लिए मेरे को 1 किलो चावल लिया। मैं ये आधा घंटा पहले मैं भिगो दिया था। ये भीग गया पूरा। और 800 ग्राम में लिया चिकन। और इधर मैं 2 पोटैटो काटा, इसमें बॉईल करके मैं डीप फ्राई कर लिया। और इधर 3 एग लिया, वो भी फ्राई कर लिया। और इधर लिया बेरेस्ता, वो मैं बना के रेडी रखा कि फटाफट हो जाएगा। मसाला में जाता है, इधर मैं 2 ऑनियन काट के रखा। इधर पुदीना और धनिया पत्ता में पेस्ट बनाया, ग्रीन चिल्ली का पेस्ट बनाया। और अदरक इसका पेस्ट, लहसुन का पेस्ट। और इधर 2 टमाटर, उसका भी मैं पेस्ट बना लिया। और ये दूध रखा है मैं थोड़ा सा, एक केवड़ा वाटर में मैं लास्ट में इसमें मिलाऊंगी। और फूड कलर ये लास्ट में जाएगा। और ये होममेड मसाला है बिरयानी का, ये बाद में मैं रेसिपी दे दूंगी। और चाहिए दही मैरिनेट के लिए। मैं इधर चावल चढ़ा दिया, इसके अंदर मैं 6-7 तेजपत्ती डाल देती हूँ। और थोड़ा सा नमक। अभी मैं चिकन को मैरिनेट करती हूँ। इसके लिए ना मुझे दही चाहिए, ज़्यादा ही डाल देती हूँ। अंदाज से नमक डालती हूँ। हल्दी पाउडर, और मिर्च पाउडर, लाल मिर्च। इसको मैं अच्छे से मैरिनेट करके आधा घंटे के लिए छोड़ देती हूँ। आधा घंटा रखने का है, जितना 1 घंटा भी रख सकता है। जितना रखेगा ना ये मसाला अंदर जाएगा, उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये हो गया है। अभी मैं इसको आधा घंटा के लिए छोड़ देती हूँ। मैं बेरिस्ता बनाया था ना, वो तेल था थोड़ा मेरा, तो वही तेल में प्याज डाल दिया। थोड़ा ब्राउन करके मैं करती हूँ फ्राई। देखिए मेरा प्याज थोड़ा लाल हो गया है। अभी मैं इसमें लहसुन का पेस्ट डालती हूँ, करीब 2 चम्मच। अदरक का पेस्ट, ये भी 2 चम्मच। ये थोड़ा सा फ्राई होने देती हूँ।
अदरक लहसुन मेरा थोड़ा फ्राई हो गया है। अभी इसमें जो ग्रीन चिली में पेस्ट किया था 1 चम्मच वो डाल दिया। इसके बाद मैं टोमेटो पेस्ट बनाया था वो डाल देती हूँ। इसके अंदर जो मैं पुदीना और धनिया पत्ता पेस्ट बनाया था वो भी मैं डाल दिया। अभी मैं मसाला रेडी हुआ क्या देखती हूँ खोल के एक बार। हाँ, मसाला से तेल छोड़ दिया, मतलब मेरा रेडी हो गया मसाला। अभी जो मैरिनेट किया हुआ चिकन है वो मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ। थोड़ा मैं ढक ढक के पका लूँगी। मैं एक बार खोल के देखती हूँ कितना तक हुआ। वाव, तेल छोड़ दिया। इसके बाद जो पोटैटो में फ्राई करके रखा था ना, ये इसके ऊपर देती हूँ। कलकत्ता में जो बिरयानी बनता है ना उसमें बटेटा रहता ही है, नहीं तो बिरयानी नहीं होता है। फेमस है ये बटेटा। और 2-3 मिनट में ऐसा ही छोड़ देती हूँ। ढक के मैं पका लेती हूँ थोड़ा सा 5 मिनट। अभी 10 मिनट हो गया है। अभी मैं ढक्कन खोल के देखती हूँ। बटेटा में भी अंदर मसाला गया। इसके अंदर मैं जो एक बॉईल करके फ्राई करके रखा था वो मैं एक डाल देती हूँ। कि मसाला सब एक के ऊपर लग जाएगा। अभी लास्ट में जो होममेड बिरयानी मसाला है वो मैं डाल देती हूँ। थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ेगा क्योंकि 1 किलो चावल का है बिरयानी। फिर 5 मिनट में ढक देती हूँ। स्टैंडिंग थोड़ा टाइम देती हूँ 5 मिनट।
देखिए मेरा चिकन रेडी हो गया, सब मसाला भी मिक्स हो गया, तेल भी छोड़ दिया, मतलब पूरा रेडी। अभी इसका लास्ट काम रह गया, जो मैं लेयरिंग करूँगी वो लास्ट काम रह गया, वो मैं 5 मिनट में करती हूँ। इधर मैं एक चीज़ करती हूँ, सब लोग क्या बिरयानी में जो बेरेस्ता डालता है ना, वो लेयरिंग के टाइम ही देता है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करता है। मैं चावल के साथ ये बेरेस्ता में मिक्स कर देती हूँ, क्योंकि बेरेस्ता का जो मिठास है वो चावल के साथ मिलेगा। लेयरिंग में डालेगा ना तो चिकन का जो ग्रेवी है ना उसमें मिक्स होता है, तो ये जो बेरेस्ता का टेस्ट है वो हम लोगों को नहीं मिलता है, इसलिए मैं इसमें मिक्स करती हूँ। चावल के साथ ऐसा मैं मिक्स करके रखती हूँ, तो इसका जो बेरेस्ता का टेस्ट है ना ये पूरा मुंह में आएगा। हाँ, अभी मैं एक पातीला लिया हूँ, इसमें थोड़ा मैं तेल ब्रश करती हूँ, क्योंकि जब दम में मैं रखूँगी ना तो चिपकेगा नहीं है, नहीं तो सब इसमें अटक जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा तेल ब्रश कर लेती हूँ। अभी जो मैं दूध लिया था थोड़ा सा, उसमें केवड़ा वाटर में 1 चम्मच इसमें डालती हूँ। इसके बाद ये दूध में थोड़ा मैं फूड कलर ऐड करती हूँ। मेरा सब हो गया, अभी खाली लास्ट बच गया लेयरिंग। लेयरिंग अभी मैं चालू करती हूँ। ये पातीला में मैं तेल ब्रश किया था, उसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके जो बेरेस्ता वाला जो राइस में रेडी कर दिया था वो आधा के करीब मैं इसमें डाल देती हूँ। चलो, अभी इसके ऊपर मैं चिकन डाल देती हूँ। अभी सेकंड स्टेप, बचा हुआ जो राइस है मैं उसमें डाल देती हूँ ऊपर। लास्ट में जो अंडा रखा था मैं वो इसके ऊपर
अभी जो दूध में फूड कलर और केवड़ा वाटर में रखा था रेडी करके, ये साइड से मैं डाल देती हूँ। एकदम नीचे तक चला जाएगा, ये साइड से देगा ना, पूरा नीचे तक कलर हो जाएगा। और थोड़ा सा राइस है मेरा, वो मैं इसके ऊपर ढक देती हूँ, अंडे के ऊपर। तो दम में रखते हो तो ये खुशबू बाहर नहीं जाएगा। इसके ऊपर भी थोड़ा कलर डाल देती हूँ। इसके ऊपर मैं थोड़ा पुदीने का पत्ता देती हूँ। अभी मैं इसको ढक के 5 मिनट गैस में चढ़ा देती हूँ और दम हो जाएगा। फिर 5 मिनट दम में रखा था, हो गया रेडी बिरयानी। मेरा ये बिरयानी रेसिपी कैसा लगा? अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और मैं नया नया वीडियो बनाएगा ऐसा ही मैं छोड़ेगा। थैंक यू।